आज हमारे पास में आया है एक दोस्तों 16 प्रो, जो थोड़ा सा ही ऊपर नीचे गिरने की वजह से ये क्रैक हो गया। और ये हमने लाया है इसका ओरिजिनल ग्लास, ये देखिए मैग्नेट केस के साथ में पूरा। और ये गैस्केट 16 प्रो हम इसे वाटर रेसिस्टेंट के साथ में फिक्स करेंगे। जाता है।